दोस्तों नमस्कार। आपका स्वागत है हमारे चैनल देसी घरेलू इलाज में। नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको हमारे इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं 3 माह से 5 वर्ष के बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम का अचूक इलाज। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी बहुत जल्दी हो जाती है और छोटे बच्चों को यह बहुत जल्दी अपनी गिरफ्त में ले लेती है और हम डॉक्टरों के यहाँ इलाज कराने जाते हैं तो डॉक्टर कम से कम 3 दिन की दवाइयाँ लिखेगा जो लगभग 500 रुपये की होंगी और 300 रुपये डॉक्टर की फीस। इसके बाद भी कोई गारंटी नहीं कि बच्चे की बीमारी ठीक हो जाएगी, पर हम मजबूर रहते हैं क्योंकि हम डर जाते हैं कि हमारे बच्चे को निमोनिया जैसी बीमारियां ना हो जाएं। तो दोस्तों, हम आपको इलाज बता रहे हैं जिससे आपके बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम 3 दिन में ठीक हो जाएगी और आपको पैसे भी खर्च नहीं करना है। तो इलाज के लिए दोस्तों हमें एक देसी गाय देखना है जो 1 से 7 दिन के अंदर बी हो, उसका बच्चा फीमेल हो यानी बछिया होनी चाहिए। उस बछिया का मूत्र लगभग 50 से 60 ग्राम बच्चे को पिलाना है और ध्यान रखना है कि बछिया का मूत्र मिलने के 3 से 5 मिनट के अंदर ही बच्चे को पिलाना है। और यदि आपको भी सर्दी खांसी जुकाम बार बार होता है तो आप भी लगभग 100 ग्राम 3 दिन बछिया का मूत्र लें, आपकी भी सर्दी खांसी जुकाम ठीक हो जाएगी। इसका हमारे लिए किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता है। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।